अस्सलाम वालेकुम तमाम दोस्तों को खुशामदीद कहेंगे अपने चैनल एसके क्रिकेट फैंस पर। और हमारे पास एक और बैट आया है, जीएस स्पोर्ट्स का बैट है, रावलाकोट वुड में है और इसकी कंडीशन ये है, यहाँ से टूट चुका है बैट। इसको हम इंशाल्लाह रिपेयर करेंगे। यहाँ पर मेरे ख्याल में लगा है वो बैट के पर, जिसकी वजह से ये ब्रेक हुआ और इंशाल्लाह इसकी अच्छी रिपेयरिंग करेंगे और भाई को बेहतरीन बैट रेडी करके देंगे। तो तमाम दोस्तों से मैं गुजारिश करूँगा, हर दफ़ा गुजारिश करता हूँ कि जब हमारे चैनल पर आते हैं तो काइंडली जिन दोस्तों ने सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब कर दिया करें, बेल आइकन को लाजमी प्रेस किया करें ताकि आपको हर नई आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन पहुँच सके। तो देर किए बगैर हम वीडियो को शुरू करते हैं। थोड़ी देर में इंशाल्लाह इसकी अच्छी रिपेयरिंग करेंगे। थैंक
जी दोस्तों, तो ये बैट रेडी हो चुका है हमारी तरफ से। ये जोड़ना था और जहाँ जहाँ पर इसकी मरम्मत भरने वाली थी वो भर के हमने 2 बैंडेज कर दी हैं। इंशाल्लाह ये बैट अब यहाँ से नहीं टूटेगा अगर भाई अच्छे तरीके से खेलेंगे तो मैं अपने तमाम तर दोस्तों से गुजारिश करूंगा जिन्होंने यहाँ तक वीडियो देखी है उनकी बहुत बहुत मेहरबानी, और चैनल को लाजमी सब्सक्राइब किया करें अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है तो। अगर नहीं अच्छी लगती तो फिर भी आप कमेंट्स करके बता दिया करें कि भाई आपका ये मसला है, इसको दुरुस्त करें, तो हम कोशिश करेंगे कि उसको बेहतर से बेहतरीन करते जाएं। थैंक यू सो मच।